बदसूरत बत्तख का बच्चा, द अगली डकलिंग। तालाब में एक बत्तख के अंडों से बच्चे निकले। सारे बच्चे पीले और प्यारे थे, बस एक बच्चा अलग था, बड़ा और ग्रे रंग का। सब उसका मजाक उड़ाने लगे। अरे ये कितना बदसूरत है। वह अकेला और उदास रहने लगा। महीनों बीत गए, सर्दी गई, वसंत आया। एक दिन उसने पानी में अपना चेहरा देखा। अब वह बदसूरत बत्तख का बच्चा नहीं, बल्कि एक खूबसूरत हंस बन चुका था। सीख, हर किसी का समय आता है, किसी को कम मत आंको।